यादव जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस्टर यादव, प्लीज पिक अप द कॉल। यादव जी, आपके चाहने वाले का कॉल आया है। आप किस काम में व्यस्त हैं यादव जी? कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाला का कॉल आया है यादव जी। हेलो मिस्टर यादव, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपसे बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं बात करने के लिए, तो मिस्टर यादव कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए।